बेसिक हार्ट साउंड देखते हैं। सबसे पहले बेसिक हार्ट साउंड में देखते हैं S1 S2 के बीच का जो समय है वो S2 और S1 के बीच से कम है, क्योंकि सिस्टोलिक फेज कम होता है और डायस्टोलिक फेज ज़्यादा होता है। ठीक है। S1 क्यों सुनाई देता है? ड्यू टू क्लोजर ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। ठीक है ना, एट स्टार्ट ऑफ सिस्टोल। ठीक। S2 कब सुनाई देता है? S2 सुनाई देता है ड्यू टू क्लोजर ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व एट द एंड ऑफ सिस्टोल। अब ये दोनों बाद में पढ़ेंगे, S1 S2 बाद में पढ़ेंगे, पहले पढ़ते हैं बाकी सब हार्ट साउंड। इजेक्शन क्लिक कब सुनाई देता है? S1 के बाद सुनाई देता है। क्यों सुनाई देता है? ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, क्योंकि सिस्टोल हो रहा है। अब सिस्टोल में वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद क्या होता है? एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व ओपन होता है। ठीक। S2 के बाद ओपनिंग स्नैप सुनाई देता है। ठीक है। क्यों सुनाई देता है? क्योंकि डायस्टोल स्टार्ट होता है तो मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होते हैं। ठीक। अब ये अगर लाउड ओपनिंग स्नैप अगर लाउड सुनाई दे रहा है तो ये मिट्रल स्टेनोसिस हो सकता है। ठीक। S3 कब सुनाई देता है? S3 सुनाई देता है रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग में, वेंट्रिकुलर ग्लैप कहते हैं इसको। ठीक है। कंजस्टिव हार्ट फेलियर में सुनाई देता है। ठीक, पर हमेशा पैथोलॉजिकल नहीं हो सकता। S4 होता है आर्ट्रियल ग्लैप। S1 के पहले सुनाई, जस्ट बिफोर S1 सुनाई देता है। ठीक है ना, ड्यू टू आर्ट्रियल हाइपरट्रॉफी। ठीक। अब S3, S4 और ट्यूमर प्लब साउंड अभी बताएंगे, और मिट्रल स्टेनोसिस मर्मर, मिड डायस्टोलिक मर्मर लो पिच साउंड होता है, इससे बेल ऑफ स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। और S1 S2 इजेक्शन क्लिक और ओपनिंग स्नैप डायफ्राम ऑफ स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। ठीक। अब मिड डायस्टोलिक क्लिक क्या है? मिड डायस्टोलिक S1 और S2 के बीच सुनाई देता है ड्यू टू लूज कॉर्डी टेंडनी, इसको कहते हैं फ्लैपी वॉल्व सिंड्रोम, और मिट्रल या तो मिट्रल वॉल्व प्रोलैप्स भी कहते हैं। ठीक है। और ट्यूमर प्लब साउंड क्या होता है? ट्यूमर प्लब साउंड होता है ओपनिंग स्नैप के जस्ट बाद सुनाई देता है। ये एट्रियल मिक्सोमा में सुनाई देता है। बिनाइन ट्यूमर ऑफ हार्ट होता है एट्रियल मिक्सोमा। ठीक है। पेरिकार्डियल सडल कब सुनाई देता है? ये सुनाई देता है एट द S3 पे सुनाई देता है। ठीक है ना, ये कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस में सुनाई देता है। पेशेंट की हिस्ट्री होती है ATT की, एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट की। ठीक है। अब S1 S2 देखते हैं, पहले S2 देखते हैं। ठीक है। S2 सुनाई देता था ड्यू टू क्लोजर ऑफ आर्ट्रियल एंड पल्मोनरी वॉल्व क्लोजर से एट एंड ऑफ सिस्टोल पे। ठीक है ना, इन दोनों के बीच में गैप होता है। S2 में गैप होता है आर्ट्रिया योटा और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होने में गैप होता है। ठीक है, वो 30 मिलीसेकंड्स का होता है। अब ये दो तरह के स्प्लिट्स होते हैं इसमें, नैरो स्प्लिट और वाइड स्प्लिट। नैरो स्प्लिट कब कब होता है? ये लेफ़्ट वेंट्रिकुलर फेलियर में, लेफ़्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक, आर्ट्रियल स्टेनोसिस, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी में। अब वाइड स्प्लिट कब कब होता है? इसमें दो होता है, एक वेरिएबल होता है वाइड स्प्लिट और फिक्स्ड होता है। वेरिएबल के क्यों? इंस्पिरेशन के साथ वेरिएबल होता है। किस में मिलता है? वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट और मिट्रल रिगर्जिटेशन में, और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में। फिक्स्ड वाइड स्प्लिट किस में? एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में। ठीक है। अब S1 कब सुनाई? एट स्टार्ट ऑफ सिस्टोल। सिस्टोल स्टार्ट होता था तो क्लोज होता था मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व। ठीक। सॉफ्ट S1 किस में सुनाई देता है? ब्रैडिकार्डिया में, प्रोलॉन्ग्ड PR इंटरवल, हाइपोथायराइडिज्म में, हार्ट ब्लॉक, मिट्रल रिगर्जिटेशन में। लाउड S1 किस में सुनाई देगा? मिट्रल स्टेनोसिस में, टैकीकार्डिया में, या शॉर्ट